सभी लोग एक्टिवेट में न्यू लॉक। तो आज मैं लाया हूँ एक स्मार्ट वॉच। तो मैं आपको दिखाता हूँ अपनी स्मार्ट वॉच। भाई ऐसी स्मार्ट वॉच है और अब मैं आपको इसकी अनबॉक्स के दिखाता हूँ। बाय बाय। देखो गाइस हमारी स्मार्ट वॉच कैसी लग रही है। भाई आपको वीडियो होगी तो लाइक कर देना यार, लाइक नहीं आता है हमारी वीडियो पे। कोई तरस खा लो इसका चैनल बना है न्यू मेरा भाई का, इसके पास भी ये दिखा। भाई इसमें बहुत सारे ऑप्शंस है। भाई मैं आपको ऑप्शन दिखाता हूँ। ये आ गई हमारी वॉच होने टाइम से। देखो गाइस मेरी वॉच कितनी है। गाइस हम यहाँ से अपनी ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं और ये बंद हो जाती है। देखो गाइस मेरी वॉच और देखो इसका हार्ट रेट। और गाइस देखो इसमें कितने सारे ऑप्शंस है, क्रिकेट का भी है, सब सारे हैं। और गाइस ये बहुत बड़ी वॉच है और आज का व्लॉग हम यहीं पे करते हैं। बाय बाय। गाइस ये वॉच गाइस बहुत परेशान कर रही है ये वॉच दिखाने के लिए।